अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है आपका। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे, फिट फाट होंगे और आपके बर्ड भी अच्छी तरह ब्रीड कर रहे होंगे। तो आज की मेरी वीडियो का जो टॉपिक है वो है ऑस्ट्रेलियन में नर और मादी की पहचान, कि हम किस तरह पता कर सकते हैं कि मेल कौन सा है और फीमेल कौन सी है। तो आज की वीडियो उन भाइयों के लिए जो इस शौक़ में बिल्कुल नए हैं, जो तो इस शौक़ में बहुत पुराने हो चुके हैं, उनको तो पता ही होगा इस बात का। लेकिन जो भाई न्यू स्टार्ट करना चाहते हैं, ये वीडियो उन भाइयों के लिए है। तो वीडियो शुरू से एंड तक पूरी देखें ताकि आपको सही और पूरी मालूमात मिल सके। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी प्यारी सी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल नोमी के पैरेट को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मैं जो भी नई वीडियो लेकर आऊँ आप तक सबसे पहले पहुँच सकें। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों भाइयों के साथ, और मेरे चैनल नोमी के पैरेट को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर आपको कोई भी मसला या प्रॉब्लम है नीचे कमेंट करें, मैं जवाब ज़रूर दूंगा। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो ऑस्ट्रेलियन पैरट में हम किस तरह नर और मादी की पहचान कर सकते हैं, तो आज की वीडियो में मैं आपको ऐसी बातें बताऊंगा जो आपके लिए फ़ायदा मंद साबित होंगी। तो वीडियो शुरू से एंड तक पूरी देखिएगा। तो सबसे पहले अगर आपने नर की पहचान करनी है तो वो आप किस तरह करेंगे। नर की पहचान ये होगी कि आपने उसका नाक चेक करना है। उसके नाक जो है ब्लू कलर का होगा तो वो मेल होगा, और उसके अलावा अगर उसका नाक पर्पल कलर का है तो वो अभी पट्ठा नर है। होगा वो भी नर लेकिन वो पट्ठा होगा। पट्ठे का जो नाक है वो पर्पल होगा, जबकि जो अडल्ट हो चुका है उसका नाक जो है बिल्कुल ब्लू हो चुका होगा। तो ये जो है नर की पहचान हो गई। उसके अलावा जो पाइड में नर होता है उसकी पहचान आप किस तरह कर सकते हैं। तो पाइड में जो नर होता है उसकी पहचान बिल्कुल अलग है। कई जो होते हैं पाइड के नर वो तो ब्लू ही उनका नाक होता है, लेकिन कई जो पाइड के नर होते हैं उनका जो नाक है वो ब्लू नहीं होता, बल्कि उनका नाक जो है पिंक हो जाता है। तो वो होते नर हैं लेकिन लगता ऐसा है कि वो मादी है, लेकिन वो मादी नहीं होती। उसका नाक जो है पिंक कलर का होगा तो वो नर होगा। तो ये आपने जहन में रखनी है बात। उसके अलावा आपने जो मादा चेक करनी है, मादा का बिल्कुल सिंपल तरीका है कि उस मादा का नाक जो है वो वाइट होगा। मादा का नाक कभी भी ब्लू या पर्पल नहीं होगा, उसका नाक जो है वाइट ही होगा। उसके अलावा जो मादा ब्रीडिंग पे आई होती है उसका नाक तो ब्राउन कलर का हुआ होता है, जबकि जो दूसरी मादा है उसका नाक जो है वाइट ही होगा। जबकि नर जो हैं उनका वो पर्पल भी होता है जो पट्ठे होते हैं। उसके अलावा जो अडल्ट हो जाते हैं उनका ब्लू होता है, और इनमें पाइड जो होते हैं उनका नाक जो है कुछ का ब्लू हो जाता है और कुछ का जो है वो पिंक ही रहता है। तो यही थी आज की मेरी वीडियो। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों भाइयों के साथ, और मेरे चैनल नोमी के पैरट को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।